हुआ, महल में आगे गोरखनाथ जी मेनका रानी के साथ बैठे हुए हैं और इधर जैसे ही अप्सरा ने गाना स्टार्ट किया तो गोरखनाथ जी ने इधर मृदंग बजाना शुरू करा और मृदंग में आवाज आई, जाग मछिंदर गोरख आया, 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 जाग मृदंग में ताल गोरख आया, जाग मछिंदर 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 गोरख आया, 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 जाग मछिंदर गोरख आया, जाग मछिंदर गोरख जाग मछिंदर गोरख आया। जब ऐसी ताल मृदंग में निकल रही थी तो मेनका रानी के बगल में बैठे हुए मछिंदर ने समझ लिया कहीं न कहीं मेरा शिष्य गोरखनाथ इस सभा में आ